सो यो व्हाट्सअप यूट्यूब। तो आज हम खेलने वाले हैं ऑफ रोड ड्राइविंग सिमुलेटर। तो इसका मैं सेकंड पार्ट ला रहा हूँ। आवाज़ कम कर देते हैं। हम लेवल 8 पे थे। आज हम ये गाड़ी में ये गाड़ी में जैसे कि ये बहुत तेज चलती है तो यही लेंगे। ओके, तो मेरे पास 3 प्लेयर है। मैं आगे हो गया। यस, आई एम फर्स्ट। अब हम आगे जाएंगे। हाँ गाइस, इसमें आपको पीछे नहीं देखने को जा रहा है, तो सीधे आगे आगे भागते जाना है। गाइस, फर्स्ट लैंप कंप्लीट होने वाली है। लास्ट लैंप है अब ये बहुत बहुत इजी है गेम। अभी जाके ट्राई कीजिएगा। जल्दी मुझे तेज चलाना पड़ेगा क्योंकि तेज वो सब आ रहे, बहुत तेज आ रहे। इन सबके पास स्पीड होता है, मेरे पास मैंने बहुत सारे स्पीड थे। मैंने पूरे गाइस, मैं लास्ट में आ गया वो फर्स्ट हो गया गाइस मैं। यस गाइस, नेक्स्ट लेवल गाइस में 10 लेवल कंप्लीट करना, मतलब 9 हो गया, अब 10 करेंगे। 9 हो रहा है गाइस। फिर से ये दोनों फिर से मेरे को हराने के लिए आते हैं। अरे तो तू चलता क्यों नहीं यार? पर मैं उन सबको पीछे छोड़ के आ गया क्योंकि वो मेरे फ्रेंड नहीं है। मेरे फ्रेंड होते तो मैं तो माना भी, पर ये तो मेरे फ्रेंड नहीं है तो मैं इन सबको नहीं छोड़ूंगा। मैं तो फर्स्ट ही आता हूँ। फ्रेंड्स, लास्ट लैब है। जल्दी चल यार, सब आ रहे हैं पीछे। वो सब मेरे एक कदम पीछे है। बस अगर वो आगे हो जाते ना तो मेरा लेवल ही पार नहीं हो पाता। बहुत गाइस, वो सब आगे खेल रहे हैं। गाइस, वो सब आगे खेल रहे हैं। मेरे को तंग करने के लिए खेल रहे हैं, पर ये सबको पता नहीं आगे लैंप है तो फर्स्ट भी हो सकती है। गाइस, हो गया है। अब हम नेक्स्ट लेवल, ये हमारा लास्ट राउंड है। हम इसी को लेंगे क्योंकि मुझे पता है वो सब आ रहे हैं। मेरे को उन सब से बहुत डर लगता है। डर तो नहीं लगता। ओए, 4 आ गए। नहीं आ गए 4 तो मुझे फर्स्ट। गाइस, वो हार गए, मेरे से तो पीछे आ गए। गाइस, मैं तो बहुत आगे हूँ, मतलब इन सबसे एक कदम भी नहीं, बहुत आगे। आप भी ये गेम ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा गेम है। इसलिए मैंने ये सब गाड़ियाँ खरीदी है। मैंने ये मेरे पास अभी रखी नहीं, मतलब
मैं फंस गया क्योंकि उन सब ने मेरा मतलब मैंने उन सब की गाड़ी को टो कर दिया। मैं एक बार नहीं सोचा, सॉरी मेरे से गलती से बुला गया था, मैं एक बार नहीं सोचा, मैंने उन सब की गाड़ी को टो कर दिया। अब आया गाइस लास्ट लैप। मतलब हमने बहुत तेज मतलब तेज स्पीड में आ गया है गाइस। मुझे ये कंप्लीट तो करना पड़ेगा आप लोगों के लिए। आप लोग मुझे इतना प्यार देते हैं, मतलब मेरे ज़्यादा ठीक है गाइस। मैं आगे आगे बढ़ते जा रहा हूँ, जितना वो मेरे पीछे है मैं आगे आगे बढ़ते जा रहा हूँ। मतलब जहाँ भी ठोकर हो, अरे वो देखो वो आगे देख, मुझे तंग करने आ रहा है गाइस। मैं फर्स्ट हो गया। सो गाइस इसी तरह से हमारा वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मेरे चैनल को शेयर भी करिएगा। तब तक ले बाय बाय। मैं आपको इसका पार्ट 3